Good afternoon, dear student. Today we have to start revision of same two. Same two में हमने जितने chapter देखे उसकी revision हम इसमें देख करेंगे. Question one, fill up the circle of right option with black pen. यहाँ पे option आपको black pen से fill up करना है जो आप पहले करते आ रहे हैं. आपने जो चार after Diwali जो same two के chapters देखे उसको अच्छे से पढ़ेंगे, उसकी exercise करेंगे, तो बस उसी में से इसमें revision दिया हुआ है. आप इसको खुद भी सॉल्व करके कर सकते हैं, करना है आपको खुद को. ओके, तो पावर पॉइंट इज इनबिल्ट इन पैकेज ऑफ माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, टैबलेट ऑफिस के मैक ऑफिस. तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ओनली मैं आपको समझाऊंगी, क्योंकि ये इसके पहले पूरा हो गया है. इसमें एक भी क्वेश्चन जो है ऐसा नहीं है जो आपने आपका हुआ नहीं है. हाउ मेनी पार्ट्स आर अवेलेबल इन पावर पॉइंट विंडो? There are six parts are available in PowerPoint window. Then what helps to change the view of presentation? Slide help us to change the view of presentation. Then we can use fill in the blanks and fill in the blanks to make our presentation more interesting. Clip art and picture, text and symbol, none of this. Clip art and picture. Which effect is used to add shadow? दिखानी हमें तो कौन सा इफेक्ट यूज करते हैं हम लोग? टेक्स्ट शैडो. यहाँ पे करते हैं हम टेक्स्ट शैडो. टेक्स्ट को नहीं, ओनली शैडो यूज करनी है तो हम शैडो ऑप्शन यूज करते हैं, और टेक्स्ट के लिए यूज करना है तो टेक्स्ट शैडो. देन फिल इन द ब्लैंक्स इज यूज टू फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर. फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर इज वैक्यूम ट्यूब एंड मैग्नेटिक ड्रम. ये दोनों यूज हुआ था फर्स्ट जनरेशन में. देन Which of the following is not a second generation computing device? Second generation of computer device कौन सा नहीं? इसमें से कोबल, PDP-11 और फोर्टन, ये second generation of computer नहीं है, ये दोनों है. Then A. Fill the blank is the facility where we can buy anything via internet. E-shopping, online shopping and online payment. तो online shopping जिससे हम कुछ भी खरीद सकते हैं. Then By which facility we can book ticket online for train, bus and movie? So online booking. Which of the following is an example of third generation of computer? Third generation of computer VAX 750 and IBM 370 dono hai. So yahan pe hum likhenge both. 11. Where the quick access toolbar situated? Right top side, left top side. तो क्विक एक्सेस टूल बार कहाँ पे सिचुएटेड होता है? लेफ्ट टॉप साइड में. विच पार्ट शोज द नेम टाइटल ऑफ योर प्रेजेंटेशन? टाइटल बार, स्टेटस बार, क्विक एक्सेस टूल बार, टाइटल बार. टाइटल बार पे हमारे प्रेजेंटेशन का टाइटल होता है, नेम लिखते हैं हम लोग. विच पार्ट कंसेंस नेम ऑफ यूजर, कंपनी और ग्रुप इन ईमेल एड्रेस? वो यूजर नेम. Then which symbol is used to divide the email address? @ symbol is used to divide the email address. Which option is selected for operate our bank account from internet? E-learning, email, e-banking. Which option is selected? So e-banking is selected for operate our bank account from internet. Then How many parts are there in email address? There are four parts are in email address. Which option is used to change the case of text? Change case. Case changing. Fill in the blanks contains the shortcut button related to different functions. Quick access toolbar contains the shortcut buttons. Number 8. How many effects are available in font effect group? Three effects are available in font effect group. Which menu contains different sizes of font? Font size contains different sizes of font. Which of the following old computing devices used gear, wheel and dials? Pascal and calculator contains gears, wheels and dials. Which of the following is goal of the fifth generating computing device? Artificial intelligence and self-organization, the fifth generation of computing devices.
Then we can change the color of our text by using font color. Fill in the blanks is providing different kind of font designs which are pre-made in PowerPoint. क्लिप आर्ट, वर्क आर्ट या वर्ड आर्ट. वर्ड आर्ट जो होता है वो फॉन्ट डिज़ाइन होता है. विच वन इज नॉट अलाइनमेंट ऑप्शन इन पावर पॉइंट? जस्टिफाई, सेंटर और मिडल. मिडल बाय विच ऑप्शन कैन वी ऐड डिफरेंट शेप? डिफरेंट शेप किससे हम ऐड कर सकते हैं? तो शेप्स से. 28. विच वन इज द फुल फॉर्म ऑफ www? वर्ल्ड वाइड वेब. इंटरनेट प्रोवाइड्स अ फैसिलिटी ऑफ चैट, वीडियो कॉन्फ्रेंस, ईमेल फॉर कम्युनिकेटिंग लाइव विथ अवर रिलेटिव. लाइव कम्युनिकेट करना है तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग. हाउ मेनी जनरेशन ऑफ कंप्यूटर आर अवेलेबल नाउ? 5. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन ओल्ड कंप्यूटिंग डिवाइस? सेल्सियस कैलकुलेटर, पास्कलाइन कैलकुलेटर, डिफरेंस इंजिन. डिफरेंस इंजिन इज नॉट ओल्ड कंप्यूटिंग डिवाइस. विच फोल्डर कंटेन्स द डिलीटेड बॉक्स? दैट इज द ट्रैश बॉक्स. सी सी स्टैंड्स फॉर कार्बन कॉपी. हाउ मेनी कॉमन कॉपी या कार्बन कॉपी? तो कार्बन कॉपी. हाउ मेनी टाइप्स ऑफ लेआउट अवेलेबल इन MS PowerPoint? देयर आर 9 टाइप्स ऑफ लेआउट्स अवेलेबल इन MS PowerPoint. वेयर इज द मोड ऑफ प्रेजेंटेशन शोन? स्टेटस बार. प्रेजेंटेशन कहाँ पे दिखता है हमारा? स्टेटस बार पे. विच बटन कंटेन्स ऑल फंक्शनैलिटीज रिलेटेड टू पावर पॉइंट? स्टार्ट बटन, ऑफिस बटन और बोथ. कंटेन्स फंक्शन. फंक्शन किस में होते हैं? ऑफिस बटन से. विच इज द वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ पावर पॉइंट विंडो? स्लाइड, रिबन, बोथ. वेरी इंपॉर्टेंट बोथ आएगा यहाँ पे. देन फर्स्ट कंप्यूटर्स ऑफ सेकेंड जनरेशन वेयर डेवलप फॉर ऑटोमिक एनर्जी इंडस्ट्री. यहाँ पे रिबन आएगा. देन विच ऑफ द फॉलोइंग ओल्ड कंप्यूटिंग डिवाइसेस कुड फाइंड स्क्वेयर रूट? तो पास्कलाइन, लेबनीज और नेपियर. तो लेबनीज. फर्स्ट कंप्यूटर ऑफ सेकंड जनरेशन वेयर डेवलप्ड बाय एटॉमिक एनर्जी इंडस्ट्री. सेकेंड इज फिल इन द ब्लैंक्स. यहाँ पे ऑप्शंस दिए हैं, यहाँ पे मैंने इसको सॉल्व किया है. लेआउट मीन्स डिफरेंट व्यू ऑफ प्रेजेंटेशन स्लाइड. स्लाइड इज वर्किंग एरिया ऑफ MS पावर पॉइंट. देन इंटरनेट इज ऑल्सो नोन एज ग्लोबल नेटवर्क. फ्रॉम इंटरनेट वी कैन बुक टिकट फॉर रेलवे. देयर आर 5 जनरेशन ऑफ कंप्यूटर. यूनिवैक एंड ENIAC आर एग्जाम्पल्स ऑफ फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटिंग डिवाइसेस. देन फॉन्ट स्टाइल इज गिव अस डिफरेंट टाइप ऑफ राइटिंग. फॉन्ट स्टाइल से हमें डिफरेंट स्टाइल से हमें राइटिंग डिफरेंट टाइप की मिलती है. देयर आर 4 अलाइनमेंट ऑप्शन अवेलेबल इन पावर पॉइंट. देन अबैकस वॉज द फर्स्ट कंप्यूटिंग डिवाइस. फर्स्ट कंप्यूटिंग डिवाइस कौन सा था? अबैकस. देन क्विक एक्सेस टूल बार इज लोकेटेड एट द लेफ्ट साइड ऑफ द टाइटल बार. क्विक एक्सेस टूल बार कहाँ पर होता है? लेफ्ट साइड में होता है. टाइटल बार के लेफ्ट साइड में अवेलेबल होता है. द फर्स्ट पेज ऑफ द प्रेजेंटेशन इज कॉल्ड मास्टर स्लाइड. कैरेक्टर स्पेसिंग इज हेल्प अस टू इंक्रीज और डिक्रीज स्पेस बिटवीन टेक्स्ट. टेक्स्ट के बीच में जो स्पेस डिक्रीज करनी है या इंक्रीज करनी है उसके लिए कैरेक्टर स्पेसिंग यूज होता है. इटैलिक इज यूज टू गिव स्लैंटिंग इफेक्ट टू द टेक्स्ट. BCC स्टैंड फॉर ब्लाइंड कार्बन कॉपी एंड CC स्टैंड फॉर कार्बन कॉपी. 16. पास्कलाइन कैलकुलेटर वॉज इन्वेंटेड बाय ब्लेज पास्कल. ब्लेज पास्कल ने पास्कलाइन कैलकुलेटर इन्वेंटेड किया है. द फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर यूज वैक्यूमटिक ट्यूब फॉर सर्क्यूटिंग एंड मैग्नेटिक ड्रम फॉर मेमोरी. तो यहाँ पे हमारे फिल इन द ब्लैंक्स सॉल्व हो गए. फिर 18 नंबर का है.
बुलेट प्रोवाइड अस डिफरेंट सिम्बॉल्स टू मेक इफेक्टिव पॉइंट इन प्रेजेंटेशन। बुलेट में डिफरेंट सिम्बॉल होते हैं जिससे हम पॉइंट्स बता सकते हैं। एमएस पावर पॉइंट इज प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर। द मेन पार्ट ऑफ द पावर पॉइंट विंडो इज कॉल्ड रिबन। मेन पार्ट ऑफ द पावर पॉइंट विंडो इसको बोलते हैं रिबन। यू कैन सी यूअर डिलीटेड मेल इन ट्रैश फोल्डर। इंटरनेट इज कॉम्बिनेशन ऑफ टू वर्ड्स इंटर एंड नेट। टू वर्ड का कॉम्बिनेशन होता है इंटर एंड नेट का। देन स्लाइड व्यू मीन्स टू सी द प्रेजेंटेशन इन मैनर विच इज रिक्वायर्ड। हमने जिस तरह से सेट किया है प्रोग्राम उस तरह से दिखना, मतलब व्यू शो। ईमेल मीन्स इलेक्ट्रॉनिक मेल। वी कैन ऑपरेट अवर बैंक अकाउंट बाय यूजिंग ई बैंकिंग। अवर इनकमिंग मेल्स आर स्टोर्ड इन इनबॉक्स। आए हुए मैसेज इनबॉक्स में स्टोर रहते हैं। सबीर भाटिया इज फाउंडर ऑफ हॉटमेल। हॉटमेल के फाउंडर कौन है? सबीर भाटिया। एप्पल इंट्रोड्यूस मैकिंटोश इन द ईयर 1984। देन स्टेटस बार डिस्प्ले द स्टेटस ऑफ स्लाइड, टाइप्स ऑफ थीम्स एंड मोड ऑफ व्यू एंड स्लाइड शो। नाउ क्वेश्चन नंबर 3, ट्रू एंड फॉल्स। टाइटल बार कंटेन्स टू कंट्रोल बटन्स ऑन इट, फॉल्स। ऑफिस बटन कंटेन्स सेव एंड सेव एज बटन्स, ट्रू। ऑफिस बटन में दोनों होता है। देयर आर 5 जनरेशन ऑफ कंप्यूटिंग डिवाइस, ट्रू। जस्टिफाई अलाइनमेंट इज यूज टू ट्रांसफर द टेक्स्ट एज द सेंटर ऑफ स्लाइड, फॉल्स। जस्टिफाई से दोनों सेट से सेम मार्जिन होती है। यू कैन डायरेक्टली राइट इन यूअर स्लाइड बाय यूजिंग माउस, फॉल्स। हम माउस से नहीं लिख सकते डायरेक्टली। अबाकस वॉज केपेबल ऑफ डूइंग मल्टीप्लीकेशन एंड डिविजन, फॉल्स। ओनली एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन। थर्ड जनरेशन डिवाइस वेयर डेवलप यूजिंग इंटीग्रेटेड सर्किट, ट्रू। पावर पॉइंट इज अ पावरफुल कम्युनिकेशन टूल, ट्रू। नेपियर बोन्स इज मैन्युअली ऑपरेटेड कैलकुलेटिंग डिवाइस, फॉल्स। जी डब्ल्यू लेबनीज वॉज इंडियन मैथमेटिशियन, फॉल्स। कॉम स्टैंड फॉर कम्युनिटी इन ईमेल एड्रेस, फॉल्स। कॉम स्टैंड फॉर ऑर्गेनाइजेशन। द फ्रॉम फील्ड शुड कंटेन रिसीवर्स ईमेल एड्रेस, फॉल्स। फ्रॉम जो सेंड करता है, सेंडर ईमेल एड्रेस। बैकग्राउंड कलर कैन बी चेंज बाय यूजिंग स्लाइड शो, फॉल्स। बैकग्राउंड कलर। यू कैन डिलीट स्लाइड आफ्टर कंप्लीट प्रेजेंटेशन, फॉल्स। आप कभी भी अपनी स्लाइड डिलीट कर सकते हैं। इंटरनेट इज द लार्जेस्ट कंप्यूटर नेटवर्क इन द वर्ल्ड, यस ट्रू। इट इज नोन एज ग्लोबल नेटवर्क। गूगल इज ओनली सर्वर विच प्रोवाइड्स ईमेल फैसिलिटी, फॉल्स। ओनली गूगल नहीं, सभी प्रोवाइड करते हैं हॉटमेल, ईमेल। देन फॉन्ट साइज इज यूज टू चेंज द स्टाइल ऑफ फॉन्ट्स और टेक्स्ट, फॉल्स। फॉन्ट साइज से हम स्टाइल चेंज नहीं कर सकते, फॉन्ट भी चेंज नहीं कर सकते हैं, हम उससे साइज चेंज कर सकते हैं। ऑफिस बटन सिचुएटेड एट द राइट टॉप कॉर्नर ऑफ द पावर पॉइंट विंडो। ऑफिस बटन कहाँ पे? राइट साइड पे होती है क्या? नहीं, वो तो लेफ्ट साइड में सिचुएटेड होती है। एमएस पावर पॉइंट इज एन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, फॉल्स। इज अ प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर। कंपेरिजन इज वन टाइप ऑफ लेआउट, इट्स ट्रू। डिजाइन इज वन टैब अवेलेबल इन रिबन ऑफ पावर पॉइंट स्क्रीन, ट्रू। कंपोज ऑप्शन इज यूज टू क्रिएट ईमेल, फॉल्स। ईमेल क्रिएट करने के लिए कंपोज ऑप्शन यूज नहीं होता है। तो यहाँ पे हमारा, हमने ये ट्रू एंड फॉल्स सॉल्व किए हैं। तो यहाँ पे हमारा रिवीजन चैप्टर, रिवीजन पार्ट फिनिश होता है सेम टू का। और आपको यही सब लिखकर लिखना है, और आप ट्राई करिए कि आप अपने खुद खुद से ट्राई लिखें, फिर उसके बाद आप इसमें से चेक कर सकते हैं।